हेलो गाइस, मैं हूँ डोरेमोन और मैं आज अपने स्कूटर पे घूमने निकला हूँ। तो मैं घूम रहा हूँ। ओए ओह ओह नो, ये क्या है? ओह, शेर, घोड़ा, हिरन, गाय एक साथ। ओह माय गॉड, शेर तो मुझे खा जाएगा। ओह, कितना बड़ा शेर है और मुझे इससे बच के भागना पड़ेगा। ओह, गाय भी है, कहीं शेर गाय को खा ना जाए। अरे अब क्या करे यार, ये तो हिरन भी है, शेर हिरन को भी खा सकता है। अरे घोड़ा भी है। अरे नो, ओह नो, शेर घोड़े को खा ना जाए। मुझे इनको बचाना पड़ेगा, कहीं शेर मुझे ही ना खा जाए। मुझे अपने आप को भी बचाना पड़ेगा और इन सबको भी बचाना पड़ेगा। तो मैं क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं? मैं किसी को बुलाता हूँ। किसको बुलाऊं, किसको बुलाऊं, किसको बुलाऊं, किसको बुलाऊं? ओह यस, मैं जेसीबी को बुलाता हूँ। यस यस यस, जेसीबी को बुलाता हूँ मैं। अभी मैं जाता हूँ, जेसीबी को बुलाता हूँ अपनी हेल्प के लिए। यस, जेसीबी उठा के शेर को यहाँ से ले जाएगी। यस यस, ओह यस। तो अभी मैं जाता हूँ, जेसीबी को लाता हूँ और शेर को जेसीबी उठाएगी। चलो, आ गई जेसीबी। सुनो सुनो जेसीबी, यहाँ शेर है, वो जानवरों को खा जाएगा और मुझे भी। तुम प्लीज मेरी हेल्प कर दो, शेर को उठा के कहीं दूर ले जाओ ताकि हम बच जाए, गाय बच जाए, मैं बच जाऊँ, हिरन घोड़ा सब बच जाए। तुम उसको उठा के ले जाओ यहाँ से, नहीं तो वो हम सबको खा जाएगा। ओके, मैं अभी उसको उठा के यहाँ से दूर फेंकती हूँ। ये घोड़ा, ये घोड़ा है। नहीं नहीं नहीं, ये घोड़ा, ये है शेर, इसको उठाना। नहीं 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 नहीं, ये घोड़ा, ये इसको उठाना, ये है शेर। चलो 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 चलो, तुम सबको डरा रहे हो। चलो उठा लिया शेर को। चलो चलो चलो, अब तुम्हें मैं ट्रक में भरती हूँ। चलो, तुम्हें मैं ट्रक में डाल के दूर छोड़ाऊंगी। चलो, हो गया शेर का काम, अब तुम लोग सेफ हो। तुम्हें कोई कुछ नहीं बोलेगा। मजे से घूमो, मजे से फिरो, खाओ पियो, मौज करो। अभी तुम टेंशन फ्री होके घूमो। शेर को मैं छोड़ के आई हूँ ट्रक में, और अभी ट्रक में डाल के शेर को हम ले जाएंगे कहीं दूर। तुम टेंशन फ्री हो जाओ। ये घोड़ा कितना मस्त लग रहा है, ये गाय कितनी मस्त लग रही है, कितनी खुश है, ये हिरन भी कितना खुश है, हंस रहा है, हैं? तो अभी हम शेर को ट्रक में डाल के दूर ले जाएंगे, इसको दूर छोड़ के आएंगे। ये तो लेट गया, इसको सीधा करते हैं। चलो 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 चलो, अब इसको लेके जाते हैं दूर और जंगल में छोड़ के आते हैं ताकि ये वापस ना आने पाए। अब इसको दूर छोड़ के आएंगे जंगल में, इसके घर, ताकि ये हम लोगों को परेशान ना करे। ये डोरेमोन को परेशान ना करे, गाय को परेशान ना करे, हिरन को परेशान ना करे, घोड़े को परेशान ना करे। अरे अरे, गाड़ी साइड में हटा रे, गाड़ी साइड में हटा। चलो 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 चलो, गाड़ी पलट दी रे। चलो, अब शेर को जंगल में छोड़ के आते हैं, चलो।